इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका मैं प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका मैं प्लग इन किया मैंने, तो ये किसी किस्म की कोई लाइट इसकी जो है ना वो टर्निंग ऑन नहीं हो रही। चेक कर रहे हैं, ना चार्जिंग की लाइट ऑन हो रही है, ना ही किसी किस्म की कोई जो है ना ब्लिंकिंग हो रही है, ना ही बैटरी की लाइट ऑन है। तो ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ। बिस्मिल्लाह, चेक कर रहे हैं, पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं, तो ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा, बिल्कुल डेड कंडीशन है। इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी दोस्तों, अल्लाह के फ़ज़ल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये NEC का लैपटॉप है, NEC LL750F मॉडल नंबर है इसका। लाविया सीरीज़ है ये। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका मैं प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका मैं प्लग इन किया मैंने, तो ये किसी किस्म की कोई लाइट इसकी जो है ना वो टर्निंग ऑन नहीं हो रही। चेक कर रहे हैं, ना चार्जिंग की लाइट ऑन हो रही है, ना ही किसी किस्म की कोई जो है ना ब्लिंकिंग हो रही है, ना ही बैटरी की लाइट ऑन है। तो ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ। बिस्मिल्लाह, चेक कर रहे हैं, पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं, तो ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा, बिल्कुल डेड कंडीशन है। इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए इसको हमें ओपन करना पड़ेगा। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाह, इसका जो बैटरी है ये ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, नीचे ये बैटरी इसकी ओपन हो गई है। अब ये स्क्रू उसकी ओपन करके, तो ये इसका जो कवर है ये ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, नीचे ये कवर ओपन हो गया इसका। तो इसकी रैम वगैरह ये चीज़ें सामने आ गई हमारे। ये सीमोस का जैक है इसका, पहले भी ये उतरा हुआ है। तो चलें इसको कंप्लीट ओपन कर लेंगे। कंप्लीट ओपन करके तो उसका बोर्ड बाहर निकाल के फिर चेकिंग होगी इसकी। तो चलें इसको ओपन करते हैं। बिस्मिल्लाह, बैक से स्क्रीन ओपन हो गई है इसकी। ये फ्रंट से इसका जो पैनल है ये ओपन करेंगे। तो ये कीबोर्ड इसका सामने आ गया। ये कीबोर्ड के स्क्रीन है इसके, ये स्क्रीन कीबोर्ड के ओपन कर लेंगे आप। बिस्मिल्लाह, लें जी, ये कीबोर्ड आ गया बाहर इसका। तो अभी ये टोटल इसके वायर्स वगैरह ओपन करके, स्क्रीन ओपन करके ये सी पैनल ओपन कर लेंगे इसका। बिस्मिल्लाह, लें जी, ये स्क्रीन इसकी ओपन हो गई है। बिस्मिल्लाह, लें जी, ये इसका सी पैनल ओपन हो गया। तो ये आ गया मदरबोर्ड हमारे सामने बाहर। तो ये इसकी सूरत हाल देख लेंगे, क्या सूरत हाल है इसकी। कई दफ़ा कार्बन वगैरह आ जाता है, जिसकी वजह से भी कोई प्रॉब्लम्स आ जाती हैं सामने। तो चलें इसको चेक करते हैं, वोल्टेज वगैरह दे के मदरबोर्ड को बाहर निकाल लेंगे पहले। और मदरबोर्ड को बाहर निकाल के तो फिर इसको वोल्टेज वगैरह चेक कर लेंगे। बिस्मिल्लाह, लें जी, ये बोर्ड आ गया बाहर। तो इसको ज़रा प्रॉपर चेक कर लेंगे अब, कार्बन वगैरह तो नहीं है। उसके बाद फिर वोल्टेज चेक कर लें इसके। 3 वोल्ट और 5 वोल्ट जो है ना वो सप्लाई बन रही है इसकी या नहीं बन रही। बिस्मिल्लाह, ये वाईफाई कार्ड उतार लेंगे इसका। उसके बाद ये इसका हीट सिंक है, ये उतार लेंगे। ठीक है जी। बिस्मिल्लाह, ये चेक करें, ये 19 वोल्ट आ रहे हैं इसके DC। ठीक है, डायरेक्ट पे। तो ये 2 कॉइल्स हैं, ये 3 वोल्ट की, ये 5 वोल्ट की। तो इधर ये 3-5 वोल्ट कंप्लीट नहीं बन रहे। इसको ऑफ करके एक दफ़ा दोबारा लगाते हैं।
ये लगाया इसको, तो ये 3 वोल्ट की कॉइल है, जो कि 3 वोल्ट नहीं बन रहे इसके। और ये 5 वोल्ट की कॉइल है, जो कि 5 वोल्ट भी नहीं बन रहे। ये 3-5 वोल्ट का आईसी है, और ये कैपेसिटर के ऊपर जो है ना ये 3 वोल्ट बन रही है, चेक कर रहे हैं। और ये इधर जो है ना, इधर भी 5 वोल्ट जो है ना बनने चाहिए, जो कि नहीं बन रहे। तो ये 3-5 वोल्ट का जो आईसी है ये प्रॉब्लम कर रहा है। तो इसको एक दफ़ा जो है ना, वो कई दफ़ा कार्बन वगैरह आ जाता है, इसको थोड़ी सी हीट दे के चेक करेंगे कि प्रॉब्लम इसी आईसी में है, नहीं तो फिर ये चेंज करना पड़ेगा हमें। तो चलें चेक करते हैं इसको, पहले थोड़ी सी हीट देते हैं, फिर चेक करते हैं इसको। इसको हीट दे लेंगे। ये है हीट लगा के, लेकिन नहीं कोई भी काम बना। तो ये चीज़ चेक करें, ये पीएफ उतारा है इसका, ये पीएफ शार्ट था। उसके पीछे ये फ्यूज़ लगा हुआ है, ये 19 वोल्ट जो है ना वो आगे आईसी को नहीं थे जा रहे। ठीक है, ये आईसी को 19 वोल्ट कंप्लीट नहीं थे मिल रहे, जिसकी वजह से ये आईसी 3-5 वोल्ट नहीं बना रहा था। तो अभी ये पीएफ एक जो है ना वो शार्ट निकला इसका, और ये फ्यूज़ हमने जो है ना वो डायरेक्ट किया है, इसको लगाया। तो अब इसको ये पीएफ लगा के फिर इसको टर्निंग ऑन करते हैं, फिर चेक करते हैं इंशाल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, ये पैक की है। तो अभी इसको ये चार्जर प्लग इन करते हैं। तो ये चीज़ चेक करें, ये पावर वाला बटन में पुश करता हूँ, ये टर्निंग ऑन हुआ है, चेक किया आपने, लाइट जल गई है इसकी। तो ये डिस्प्ले इसका चेक करें, डिस्प्ले भी इसका शो हो गया। ठीक है, तो इसको कंप्लीट पैक करके, तो विंडो वगैरह इसकी रन करके, तो फिर इंशाल्लाह इसको चेक करते हैं। जी बिस्मिल्लाह, ये बिल्कुल ओके हो गया है। तो ये टर्निंग ऑन करता हूँ मैं इसको, ये चेक करें, चार्जिंग लाइट भी ऑन हो गई है, और ये पावर ऑन भी हो गया, ये इसका डिस्प्ले वगैरह शो हो रहा है। अब इसकी विंडो वगैरह भी जो है ना रन हो रही है, बिल्कुल ओके हो गया है। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।